इज अ चैलेंज। वो तो कुछ नहीं है, अब मेरा पिछवाड़े का पावर देखो। गत्ते के टुकड़ों से सपना सजाया, छोटी सी दुकान को मैंने बनाया। वो देखने से पहले अगर आप इंडिया से हो तो लाइक करो, और अगर आप अदर कंट्री से हो तो कमेंट करो, और अगर आप लाइक नहीं किया तो मैं समझ जाऊंगा अपने इंडिया से प्यार नहीं करते। इंडिया वालों ने तो अभी तक लाइक सज गई देखते ही सबकी नजरें ठहर गई।